गाइस वेलकम इन पूल रॉल किला यूट्यूब चैनल। और ये देखिए आज ब्रेकफास्ट में क्या है, साग है, चावल है। तो चलिए बॉम स्टार्ट कीजिए। बहुत भूखा है हमारा मुर्गा। ये देखिए गाइस, हम लोग रोज़ की तरह अपना मुर्गा मुर्गी को साग दे रहे हैं ब्रेकफास्ट में। जी लोग को बहुत पसंद है साग। और ये देखिए मेरी मम्मी अभी खिला रही है। लोग कितना भूखा है, कल शाम 5 बजे ही बंद कर दिया गया और अभी सुबह के 6 बजे मेरी मम्मी ओपन कर रही है।